नमस्कार, आप देख रहे हैं एबी स्टार न्यूज। मैं हूं आपके साथ सुमन रावत। बात होगी आज एक 13 साल के मासूम की जो पेड़ों पर चढ़ता है। अब आप पूछेंगे कि पेड़ों पर चढ़ने में कौन सी बड़ी बात है, तो बात पेड़ों पर चढ़ने पर नहीं है, लेकिन हाँ उस बच्चे के पेड़ों पर चढ़ने के पीछे जो एक वजह है वो यहाँ एक बहुत बड़ा संदेश सबको देती है। आखिर क्यों चढ़ता है 13 साल का सोहेल पेड़ पर, देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट। पेड़ पर चढ़ता ये बच्चा कोई कलाबाजी नहीं कर रहा, ना ही किसी फल की चाहत में पेड़ पर चढ़ रहा है। ये तो बस मदद करना चाहता है उस पक्षी की जो कुछ इंसानों की लापरवाही के मांझे में फंस गया है। ये नजारा देखने को मिला मुरादाबाद में, जहां पतंगबाजी के शौकीन जमकर पतंग उड़ा रहे हैं। चाइनीज मांझे का जमकर इस्तेमाल हो रहा है और इन शौकीनों के शौक का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है इन मासूम परिंदों को, जो आए दिन इन मांझों में उलझ जाते हैं। अब इन पक्षियों को भी क्या पता, जिस पेड़ की डाल में ये आसरा तलाशते हैं वो अब महफूज नहीं, क्योंकि वहाँ तो मांझों का जाल बिछ रहा है। अब इनसे मिलिए, ये है मुरादाबाद जनपद की छोटे से कस्बे कुंदरकी में रहने वाले 13 साल के सोहेल, जो इन पक्षियों के लिए देवदूत बन गया है। महज 13 साल का ये छोटा सा बच्चा अपनी जान जोखिम में डालकर कई फीट ऊंचे और खतरनाक पेड़ों पर चढ़कर इन पक्षियों की जान बचाता है और इन मांझों में उलझे हुए उन पक्षियों को आजाद करता है। पतंगबाजी का शौक किसे नहीं होता, लेकिन अगर आपका ये शौक किसी की जान ले ले तो बेहतर है सावधानी बरती जाए। हाँ, ये जगह जगह मंजर हुआ पेड़ों में, एक पक्षी अटक गया खूब ऊंचाई पे। चाइने का मंजर बहुत खतरनाक होता, ये ऊंचाई पे था, मैंने उसे छुटाया, बचाया। ये अक्सर ये जगह जगह पेड़ों पे चाइने के मंजे अटके हुए हैं, यहाँ पे लोग पतंग उड़ाते हैं, क्या बोल रहे हैं, ये पक्षी फंस जाते हैं हर जगह, तो ये इसे मैं ही निकालता हूँ। कितने पक्षी निकाल दिए अब तक आपने? निकाल दिए? बहुत सारे निकाल दिए हमने अब तक। इस तरह से फंसते हैं? हाँ। इसी तरह से अपनी जान जोखिम में डाल के तुम निकालते हो, कैसा लगता है? मुझको अच्छा लगता है। कोई मना नहीं करता आपसे? ना ना, जानवरों की बचाना तो अच्छी बात है, मुझे मज़ा आवे बचाना। ये लाइन पार कुंदरकी का रहने वाला है और ये जगह जगह पेड़ों में चाइनीज़ मांझा जो चल रहा है, ये पेड़ों में अटक जाता है, पतंगें कट जाती हैं, अटक जाता है, तो इस मांझे से जो है पक्षियों पर बहुत प्रभाव पड़ता है। और अक्सर ये बच्चा जो है देखता है पक्षियों को अटके हुए, तो ये चढ़कर अपनी जान जोखिम में डालकर इन पक्षियों को बचाता है। और मैं इसके विरुद्ध हूँ। ये चाइनीज़ मांझा जो चल रहा है पक्षियों को बहुत ही परेशानी पड़ती है। किसी ने मना नहीं किया कि इस जान जोखिम में डालते? क्या कहता है? ये कहता है कि मुझे बहुत मज़ा आता है पक्षियों की जान बचाने में। चाइनीज मांझे के बैन की मांग उठी। प्रशासन द्वारा भी समय समय पर लोगों से ऐसे मांझों का इस्तेमाल न करने की अपील की जाती है, लेकिन बावजूद इसके कुछ लोग इतने लापरवाह बने हुए हैं कि इन अपीलों को अनसुना कर देना उनकी फितरत बन गया है। तभी तो जो इतनी छोटी उम्र में 13 साल का सोहेल समझ गया कि ये मांझे कितने खतरनाक हैं, वो अपने शौक के लिए कुछ लोग सुनने समझने के लिए तैयार भी नहीं। मुरादाबाद से सागर रस्तोगी की रिपोर्ट, एबी स्टार न्यूज। जी हाँ,
तो ये 13 साल का मासूम भी समझ गया है कि ये मांझे कितने खतरनाक है। ना सिर्फ पक्षियों के लिए बल्कि कई इंसान भी इन मांझों में अक्सर फंस जाते हैं और कई बार ऐसे भी मामले सामने आए हैं जिनमें मांझों में फंसकर कई लोगों ने अपनी जान से हाथ भी धोया है। ऐसे में यहाँ समझने की बहुत ज़रूरत है कि पतंगबाजी में कोई बुरी बात नहीं, लेकिन आपको मांझे का इस्तेमाल किस तरीके से करना और कैसे मांझों का इस्तेमाल करना है ये आपको सोचने समझने की बहुत ज़रूरत है। इसी के साथ फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ABS स्टार न्यूज़।